खाना जल्दी खराब क्यों हो जाता है? कभी सोचा है? प्रॉब्लम तुम्हारी स्टोरेज है। मैं हूँ फ्रीज। मैं तुम्हारी किचन फ्रेशनेस का प्रोटेक्टर हूँ। मुझे इग्नोर करोगे तो खाने की क्वालिटी गिरती जाएगी। दूध और सब्जियां जल्दी खराब क्यों हो जाती हैं? कभी सोचा है? प्रॉब्लम तुम्हारी कूलिंग है। मैं हूँ फ्रीज। मैं तुम्हारी किचन फ्रेशनेस का प्रोटेक्टर हूँ। मुझे इग्नोर करोगे तो खाने की क्वालिटी गिरती जाएगी, लेकिन मुझे यूज करोगे तो मैं हर चीज को लंबे वक्त तक फ्रेश रख दूंगा। बार बार खाना फेंकना क्यों पड़ता है? कभी सोचा है? प्रॉब्लम तुम्हारी फूड केयर है। मैं हूँ फ्रीज। गर्मी में पानी ठंडा क्यों नहीं मिलता? कभी सोचा है? प्रॉब्लम तुम्हारा कूलिंग सिस्टम है। मैं हूँ फ्रीज। मैं तुम्हारी डेली फ्रेशनेस का किंग हूँ। किचन में स्मेल और गंदगी बढ़ती जा रही है? कभी सोचा है? प्रॉब्लम तुम्हारी फूड मैनेजमेंट है। मैं हूँ फ्रिज। मैं तुम्हारी किचन हाइजीन खराब होना रीजन हूँ। मुझे इग्नोर करोगे तो बैक्टीरिया बढ़ते जाएंगे, लेकिन मुझे यूज करोगे तो मैं हर चीज को क्लीन और हाइजेनिक बना दूंगा।